हेलो गाइस, तो हमारे पास एप्रिल गाड़ी आया था। गाड़ी एक्चुअली इसके लिए जैसे देख सकते हैं, इसके गियर बॉक्स से बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था। तो हम लोग अभी खोल के दिखाएंगे एक्चुअली इसमें प्रॉब्लम क्या था। देख सकते हैं, अभी हम लोग दिखाएंगे इसमें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या था। गियर बॉक्स ओपन करेंगे इसका और बताएंगे इसमें। तो जैसे कि देख सकते हैं, हम लोग ने इसको ओपन किया और इसमें प्रॉब्लम क्या था देख सकते हैं। जैसे कि इधर यहाँ पे एक बेरिंग फिट होता है क्लच कवर में, वो बेरिंग ही टूट गया था और आधा टुकड़ा देख सकते हैं इसमें फंसा है। और इसके अंदर जो छेड़ा आता है देख सकते हैं, टूट के साइड में गिरा है पूरा। तो आप लोग अभी इसका खोल के देखें, देख सकते हैं इसमें पूरा एक बेरिंग अंदर ही टूटा पड़ा है पूरा। ये देख सकते हैं, इधर नज़दीक से भी दिखाएंगे, देख सकते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं, हम लोग ने इसको ओपन किया क्लच को भी, और इसके अंदर का भी और एक बेरिंग आता है वो भी गया है। जैसे कि देख सकते हैं रॉड पूरा हिल रहा है। ये देख सकते हैं, इधर से पूरा हिल रहा है। ये ऐसा हिलना नहीं चाहिए। इसके अंदर का भी अभी हम लोग ओपन करेंगे गियर बॉक्स, उसके अंदर का दिखाएंगे कौन सा बेरिंग गया था इसका। और एक तो जैसे कि देख सकते हैं, हम लोग ने इसको गियर बॉक्स को ओपन किया। इसके अंदर जो है ना ऑयल और पानी मिक्स हुआ था, इसके कारण से बेरिंग चला गया, इसका ख़राब हो गया। देख सकते हैं, अभी हम लोग इसको बेरिंग निकालेंगे और इसका बेरिंग डाल के इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो जैसे कि देख सकते हैं, जो दो बेरिंग इसका ख़राब था, ये हम लोग ने इसका नया लाया, ओरिजिनल बेरिंग है इसका, ये देख सकते हैं। और ये पूरा हम लोग ने क्लीन भी किया। अभी इसको फिटिंग करेंगे हम लोग। तो जैसे कि देख सकते हैं, हम लोग ने गियर को फिटिंग किया है, गियर बॉक्स को। अभी इसका कवर लगा देंगे और पूरा पैक करने वाले इसको भी। तो जैसे कि देख सकते हैं, फाइनली इसका काम हो गया। अभी इसका एक साउंड सुनाएंगे आपको, देख सकते हैं। अभी कुछ भी इसमें साउंड नहीं है, एकदम प्रॉपरली इसका काम हो गया है।